अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद साबिर बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ आप सब भाई दोस्त खैरियत से होंगे। और जो हमारे सब्सक्राइबर नए नए ऐड हो रहे हैं ना, उनको नहीं पता ये क्या सेटिंग और किस तरह से वीडियो हम लगा रहे हैं। ये जो सारी वीडियो मैं लगा रहा हूँ ना, सेल परचेज़ के लिए वो ना करी खोले। और माशाल्लाह ज़बरदस्त हमने सेटिंग की हुई है डेरा गाजी खान में। आप पाकिस्तान के किसी भी कोने पे चले जाओ, इतने जानवर आपको नहीं मिलेंगे। और सेल परचेज़ वाला आपको कहीं पे माल नहीं मिलेगा। सिर्फ ज़्यादातर आपको मंडियों से भी नहीं मिलेगा, हमसे मिलेगा इंशाल्लाह। आप कोई भी नस्ल अगर ख़रीदना चाह रहे हो ना, इंशाल्लाह वो आपको मिल जाएगी। सिर्फ आपने क्या करना है, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को, आप सब्सक्राइब कर लें और लेटेस्ट वीडियो देखें। रोज़ की न्यू वीडियो और बहुत ही ज़्यादा आला किस्म के जानवर और एक से बढ़कर एक चीज़। लेकिन ऑनलाइन हम एक जानवर भी नहीं बेचेंगे। ज़्यादातर हमारी कोशिश है आप खुद हैं और विज़िट करें। जो अगर जिसकी मजबूरी है, जो नहीं आ सकता या गैर मुल्क है, तो उसको देंगे हम। बाकी जो इधर पाकिस्तान में कोई भी हम किसी को नहीं देंगे। कोई भी भाई अगर आना चाहता है अपनी मर्ज़ी से आए, बिला झिझक आप आए, इंशाल्लाह अपने भाई को भेज दें और आपको ये जानवर मिल जाएंगे। लेकिन ये चीज़ें नहीं है आप एक ये खड़ा है, बाकी बड़ा साइज़ छोटा साइज़ हर किस्म का जानवर आपको मिलेगा। जिस तरह ये सैंपल है, ये अबलक है, राजनपुरी है, बीतल है, बर्बरी है और पहले टेडी की मैंने लगाई है। और ये नागरा नस्ल है और मुख्तलिफ नस्लें हैं जानवरों की, ये देख सकते हैं आप माशाल्लाह। और वैरायटियाँ होती हैं माशाल्लाह। आप आएँ, आपको खूबसूरत से खूबसूरत हर किस्म का जानवर आपको दिखाएंगे और देंगे बिल्कुल कम प्राइस। अगर सेल परचेज़ के लिए चाहिए, बंदा रोज़ी के लिए, हर बंदा रोज़ी करता है ना, हर बंदा कहता है 4-8 पैसे हमें भी बचें। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही हम ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। आप सब भाइयों का फ़ायदा कर रहे हैं और जो ख़रीद रहे हैं माशाल्लाह सेल परचेज़, काफ़ी सारे दोस्त ऐसे भी हैं उनको मुनाफा हो रहा है, बार बार वो आ रहे हैं, ख़रीद रहे हैं। कोई ऐसे भी बंदे हैं उनसे इंटरव्यू कहते हैं, वो कहते हैं हमारा इंटरव्यू बना लो, और वो सेल परचेज़ के लिए लेके जाते हैं ना। इधर हर बंदा अपना कारोबार और बिज़नेस करना चाह रहा है। दिल खोल के आप करें माशाल्लाह। आप आएँ डेरा गाजी खान में, मुलाकात भी करें और बंदा फिर बैठ के बातचीत भी करता है। फिर सेटिंग जो होती है बंदा वो करता है इंशाल्लाह। बिज़नेस के तौर पे आप आएँ, आपको हर वैरायटी आपको देंगे और आप अपने शहरों में बेचें इंशाल्लाह, कारोबार करें। आप सब भाइयों का फ़ायदा है। और काफ़ी सारे ऐसे दोस्त हैं उनको शौक़ नहीं था, हमने वीडियो डाल के यकीन मानो वो कहते हैं हमसे पता नहीं कैसा शौक़ हो गया, वो वीडियो देख के बगैर उनको आराम नहीं आता। काफ़ी सारे दोस्त ऐसे भी हैं माशाल्लाह, और फ़ोन पे बातें करते हैं ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, उनको बहुत मज़ा आता है वीडियो देख के। तो इंशाल्लाह आप भी देखें और डेरा गाजी खान का चक्कर लगाएं। आपको इंशाल्लाह अच्छी वैरायटी, अच्छा जानवर, खूबसूरत क्वालिटी, अबलक, राजनपुरी, बीतल, टेडी, हर किस्म का जानवर आपको मिलेगा। सिर्फ आप आएँ, एड्रेस मांगे, बस आप ना अपना टाइम ज़ाया करें ना हमारा। आप आके देखें इंशाल्लाह। अगर चीज़ ना मिले आपको किराया खर्चा हर चीज़ मैं दूँगा। बाकी इंशाल्लाह दुआओं में याद रखना, अपना ख्याल रखना। मज़ीद अच्छी वीडियो बनाएंगे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें।